बच्चों की छाती में बलगम से निपटने के टिप्स। बच्चों में बलगम की समस्या आम है, खासकर खांसी के साथ। बच्चे जब खांसते हैं तो खर-खर की आवाज सुनाई देती है। यह चिंता का कारण बन सकती है। गर्म भाप लेना बच्चों के लिए फायदेमंद है, इससे बलगम ढीला होता है। पानी का भरपूर सेवन बलगम को पतला करने में मदद करता है, जिससे राहत मिलती है। अगर लक्षण बने रहें तो डॉक्टर से सलाह लेना न भूलें, यह महत्वपूर्ण है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जानकारी पाएं।